हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम खाने वाले हैं चिकन फ्राइड राइस, उसके साथ सेजवान चटनी। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। तो हम फिर मिलेंगे एक अगली और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।